Hello students, in previous video we have discussed about the conversion of glucose into pyruvic acid. It is known as glycolysis. So pyruvic acid is the key product of glycolysis. Now this pyruvic acid is further broken down and it depends on the need of the cell. In the animal cells, at the time of exercise, in the muscles, lactic acid is formed. So pyruvic acid is reduced into lactic acid, and at the condition of the oxygen is insufficient in amount, and the enzyme used is lactate dehydrogenase, and this is due to the reduction by NADH2. In fermentation by yeast, in the yeast, pyruvic acid converted into ethanol and carbon dioxide. The enzyme involved is pyruvic acid decarboxylase. ओके, ईस्ट के अंदर पाइरुविक एसिड एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट होता है, और जो एंजाइम यूज होता है दैट इज पाइरुविक एसिड डीकार्बोक्सिलेज एंड अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज. दीज टू एंजाइम्स आर यूज्ड इन द फर्मेंटेशन रिएक्शन इन द ईस्ट. इन बोथ लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन एंड एल्कोहल फर्मेंटेशन वेरी लेस अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिलीज. सो लेस अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिलीज इन द बोथ टाइप ऑफ फर्मेंटेशन. Yeast poison themselves to death if concentration of alcohol reaches about 13%. यदि alcohol की 13% से ज़्यादा concentration हो जाती है, then it is poison for the yeast. Next number, third condition is aerobic respiration when the oxygen is present in sufficient amount. So aerobic respiration is the next step that leads to complete oxidation of organic substances. In the aerobic respiration, the organic substances are completely oxidized and it is taking place in the presence of oxygen. The oxygen acts as a final acceptor of electron and protons are removed from the substrate. Oxygen electrons ko accept karta hai and protons substrate se remove hote hain. For aerobic respiration to take place within the mitochondria, the final product of glycolysis, that is pyruvic acid, transported into from the cytoplasm to mitochondria, and this is the second phase of respiration. ठीक है, cytoplasm में pyruvic acid produce होता है और आगे aerobic respiration के लिए pyruvic acid mitochondria में transport होता है. The process of aerobic respiration involves two crucial movements events. The complete oxidation of pyruvate occurs by the stepwise removal of all the hydrogen atoms, thereby leaving three molecules of CO2. Okay, pyruvate का complete oxidation होता है steps में होता है, और इस समय hydrogen atoms remove होते हैं, ठीक है, and due to which three molecules of carbon dioxide are produced, because three carbon atoms are present in the pyruvate. Pyruvate is also known as pyruvic acid. And it is taking place in the matrix of mitochondria. The electrons removed as part of hydrogen atoms are then passed on to molecular oxygen. ठीक है, जो electrons remove हुए हैं साथ में hydrogen atoms remove हुए हैं, they are passing to the oxygen with the simultaneous synthesis of ATP, and in this way ATP is also synthesized. And this, on the contrary, takes place on the inner membrane of mitochondria. और ये माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन में होता है. जो इलेक्ट्रॉन्स रिमूव होते हैं, दे आर द पार्ट ऑफ द हाइड्रोजन एटम्स, दे आर पास टू द मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन, एंड द एटीपी सिंथेसिस टेकिंग प्लेस इन द इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया. ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन ऑफ पाइरुविक एसिड इन माइटोकॉन्ड्रिया. पाइरुविक एसिड अंडरगोस ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन. डीकार्बोक्सिलेशन मींस रिमूवल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड forming a key compound that is acetyl coenzyme A by the action of pyruvic acid dehydrogenase through a series of reaction. ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया में पाइरुविक एसिड का ग्लाइकोलिटिक कैटाबॉलिज्म, ठीक है, वी कैन से दैट पाइरुविक एसिड जो क्या है, इट इज फॉर्म बाय द ग्लाइकोलाइसिस. ठीक है, साइटोसोल में साइटोप्लाज्म में प्रोड्यूस होता है. अब इस पाइरुविक एसिड का ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होगा और कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव होगी. ठीक है, तो उससे पहले एसिटाइल कोएंजाइम में बाय द एक्शन ऑफ पाइरुविक एसिड, तो माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, पाइरुविक एसिड
से रिएक्ट करता है एसिटाइल कोएंजाइम विद द हेल्प ऑफ एंजाइम पाइरूविक एसिड डीहाइड्रोजिनेज। माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में पहले पाइरूविक एसिड एसिटाइल कोएंजाइम के साथ रिएक्ट करता है थ्रू ए सीरीज ऑफ रिएक्शन एंड वी कैन सी पाइरूविक एसिड प्लस कोएंजाइम ए प्लस एनएडी प्लस ओके एंड इन द प्रेजेंस ऑफ मैग्नीशियम आयन एंड एंजाइम नेम इज पाइरूवेट डीहाइड्रोजिनेज एंड इट इज कन्वर्टेड इनटू एसिटाइल कोएंजाइम ए। ठीक है, कोएंजाइम ए से रिएक्ट करके पाइरूविक एसिड एसिटाइल कोएंजाइम में कन्वर्ट होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, एनएडीएच प्लस एच प्लस आयंस एंड दस एसिटाइल कोएंजाइम एक्ट एज ए कनेक्टिंग लिंक बिटवीन ग्लाइकोल एसिड एंड सिट्रिक एसिड साइकिल। यानी ग्लाइकोलाइसिस और क्रेब्स साइकिल दो साइकिल होती है, उनके बीच में एसिटाइल कोएंजाइम का फॉर्मेशन होता है। तो एसिटाइल कोएंजाइम क्या है, ग्लाइकोलाइसिस और सिट्रिक एसिड साइकिल जो कि हम आगे पढ़ाएंगे के बीच में कनेक्टिंग लिंक का काम करता है। ठीक है, तो फाइनल प्रोडक्ट ऑफ ग्लाइकोलाइसिस जो भी हम पहले भी बताया कि पाइरूवेट कहाँ ट्रांसपोर्ट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, अब आगे उसको फर्दर ब्रेक डाउन होता है एंड ऑक्सीडेशन ऑफ पाइरूवेट टू एसिटाइल कोएंजाइम इज डन टू प्रोड्यूस CO2 NADH और यहाँ पर पाइरूवेट एसिटाइल कोएंजाइम में चेंज होता है एंड द रिएक्शन कैटलाइज्ड बाय पाइरूविक डीहाइड्रोजनेज रिक्वायर्स अ पार्टिसिपेशन ऑफ सेवरल कोएंजाइम इंक्लूडिंग एनएडी प्लस प्लस कोएंजाइम। ये सारा कुछ अभी इसमें लिखा हुआ है वो सारे रिएक्शन में भी दे रखा है, पाइरूविक एसिड प्लस कोएंजाइम में प्लस एनएडी प्लस एंड इट इज चेंजिंग इनटू एसिटाइल कोएंजाइम में प्लस कार्बन डाइऑक्साइड प्लस NADH2 इन द प्रेजेंस ऑफ मैग्नीशियम आयन एंड पाइरूवेट डीहाइड्रोजनेज। अब जी एसिटाइल कोएंजाइम ए जब प्रिपेयर हो जाता है तो ये एसिटाइल कोएंजाइम में फिर फर्दर एंटर होगा क्रेब्स साइकिल के अंदर, जिसको हम सिट्रिक एसिड साइकिल भी कहते हैं, ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल भी बोलते हैं। ठीक है, सिट्रिक एसिड साइकिल, क्रेब्स साइकिल एंड TCA यानी ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, सेम मीनिंग इज देयर। दिस TCA साइकिल, ये जो फ्लोचार्ट दे रखा है, दिस TCA इज डिस्कवर्ड बाय द हैंस क्रैब इन 1940 में क्रैब ने इसको डिस्कवर किया था, हैंस क्रैब, इट इज द नेम ऑफ साइंटिस्ट, सो इट इज आल्सो नोन एज क्रैब साइकिल एंड दिस साइकिल इज कॉल्ड TCA साइकिल बिकॉज इनिशियल प्रोडक्ट इज सिट्रिक एसिड, इसको सिट्रिक एसिड साइकिल भी बोलते हैं क्योंकि स्टार्टिंग में जो प्रोडक्ट बनता है दैट इज द सिट्रिक एसिड। तो सबसे पहले हम इसको फ्लोचार्ट के अकॉर्डिंग इसको एक्सप्लेन करते जाते हैं कि पाइरूवेट से पहले क्या बनेगा, एसिटाइल कोएंजाइम। दिस एसिटाइल कोएंजाइम कंबाइन विद द ऑक्सलोएसिटिक एसिड जो प्लांट बॉडी में पहले मौजूद है, तो एसिटाइल कोएंजाइम ऑक्सलोएसिटिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा। ठीक है, OAA एंड वाटर टू यील्ड सिट्रिक एसिड इन प्रेजेंस ऑफ एंजाइम सिट्रेट सिंथेस टू रिलीज कोएंजाइम। तो क्या होता है, यहाँ पर सिट्रिक एसिड OAA से रिएक्ट करता है और इससे इन द प्रेजेंस ऑफ सिट्रेट सिंथेस एंजाइम की प्रेजेंस में सिट्रिक एसिड एसिटाइल कोएंजाइम में कंबाइंड विद OAA एंड सिट्रिक एसिड इज फॉर्म। यहाँ पर देख सकते हैं सिट्रिक एसिड इज फॉर्म। ठीक है, एंजाइम का नाम है सिट्रेट सिंथेस। सिट्रेट इज देन आइसोमराइज टू आइसोसिट्रेट एंड इट इज फॉलोड बाय टू सक्सेसिव रिएक्शन स्टेप्स ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन लीडिंग टू द फॉर्मेशन ऑफ अल्फा कीटोग्लुटारिक एसिड एंड सक्सिनाइल कोएंजाइम में। ये जो सिट्रिक एसिड है ये फिर चेंज होगा, इस फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंग देखते जाइए, सिट्रिक एसिड चेंज होता है अल्फा कीटोग्लुटारिक एसिड में। ठीक है, और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है और एनएडी इज चेंजिंग इनटू एनएडीएच2। इन द रिमेनिंग स्टेप्स सक्सिनाइल कोएंजाइम इज ऑक्सीडाइज्ड टू ओएए अलोइंग द साइकिल टू कंटिन्यू। देखो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग समझिए, अल्फा कीटोग्लुटारिक एसिड बनेगा, अल्फा कीटोग्लुटारिक एसिड 5 कार्बन कंपाउंड है, उससे फिर CO2 रिलीज होगा, NAD NADH2 में चेंज हो रहा है और GDP GTP में चेंज हो रहा है, सारी एनर्जी करेंसी है। तो ये अल्फा कीटोग्लुटारिक एसिड फिर सक्सिनिक एसिड में चेंज हो जाएगा ताकि आगे फर्दर ऑक्सलोएसिटिक एसिड का फॉर्मेशन होगा। ठीक है, तो ये सक्सिनाइल कोएंजाइम में ऑक्सीडाइज टू OAA अलोइंग द साइकिल टू कंटिन्यू। ये सक्सिनिक एसिड है सक्सिनिल कोएंजाइम है जो कि ऑक्सलोएसिटिक एसिड में कन्वर्ट होगा। देयर आर 3 पॉइंट्स इन द साइकिल वेयर NAD+ इज रिड्यूस्ड टू NADH2 एंड 1 पॉइंट वेयर FAD इज रिड्यूस्ड टू FADH2। यहां पर 3 पॉइंट्स है, एक तो इधर NAD NADH2 में कन्वर्ट है 1 पॉइंट, ये 2 पॉइंट और ये 3 पॉइंट, तीन जगह। तो ये यहां इधर नीचे 1
टू एंड थ्री, ये थ्री पॉइंट्स है, वन टू एंड थ्री, तो तीन NADH2 तो रिलीज हो रहा है, एक ये NAD है, इसके अलावा एक GTP बनता है और साथ में एक FAD, FADH2 में जो GTP है उसकी फुल फॉर्म होती है गुआनोसिन 5 ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, एंड FAD की फुल फॉर्म होती है फ्लेविन एडिनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, ठीक है, जो GTP है उसमें 1 ATP मॉलिक्यूल होता है और FAD में, FADH2 में 2 ATP मॉलिक्यूल होते हैं। तो हम इसकी समरी ऑफ इक्वेशन इस तरह से देख सकते हैं कि पाइरुविक एसिड यहाँ पर था, ये पाइरुविक एसिड, ठीक है, पाइरुवेट एंड पाइरुविक एसिड सेम थिंग इज देयर, पाइरुविक एसिड प्लस 4 NAD, 4 NAD कैसे हो गया, ये वन ये यहाँ पर है और थ्री इस स्टेप में, तो 4 NAD हो गया, ठीक है, 4 NAD प्लस एक FAD हो गया, यहाँ पर एक FAD इज कन्वर्टिंग इनटू FADH2, तो 1 FAD प्लस 2 वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर रिलीज होते हैं साइकिल के अंदर, कंबाइन होते हैं, ये कंबाइन हो रहा है एक्चुअली, ठीक है, पाइरुविक एसिड प्लस 4 NAD प्लस FAD प्लस 2H2O प्लस ADP प्लस फॉस्फेट ग्रुप, ये मैट्रिक्स के अंदर हो रहा है, तो इसके पाइरुविक एसिड से 3 कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल रिलीज होंगे, क्योंकि पाइरुविक एसिड में 3 कार्बन मॉलिक्यूल है, तो 3 कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होंगे, 4 NAD 4 NADH में कन्वर्ट हो जाता है और NADH2, उसको कंबाइन नेम बोलते हैं NADH2 प्लस यहाँ पर FAD FADH2 में कन्वर्ट हो जाता है और ये ADP और फॉस्फेट मिलके ATP का फॉर्मेशन कर लेते हैं। तो हम कह सकते हैं टिल नाउ ग्लूकोज हैज बीन ब्रोकन डाउन टू रिलीज CO2 एंड 8 मॉलिक्यूल्स ऑफ NADH2 2 FADH2 आर सिंथेसाइज एंड जस्ट 2 मॉलिक्यूल ऑफ ATP। अब क्योंकि हम ग्लूकोज, हम देखते हैं कि ग्लूकोज से 2 पाइरुविक एसिड बनते हैं ना, तो 2 पाइरुविक एसिड बनते हैं, तो दोनों का कंप्लीट दे रखा है, ठीक है, यहाँ पर 3 कार्बन डाइऑक्साइड है तो हम कह सकते हैं यहाँ पर 6 CO2 रिलीज होगा प्लस 8 मॉलिक्यूल्स ऑफ NADH2, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हैं एक सिंगल के लिए ये 4 NAD है, तो 2 पाइरुविक एसिड होते हैं तो 8 NADH2 मॉलिक्यूल, यहाँ पर एक सिंगल के लिए एक FAD है तो 2 पाइरुवेट के लिए 2 FADH2, ठीक है, एंड 2 मॉलिक्यूल ऑफ ATP, और यहाँ पर एक सिंगल मॉलिक्यूल है, तो ऐसे ये 2 पाइरुवेट है तो 2 ATP मॉलिक्यूल्स विल बी रिलीज्ड, विल बी सिंथेसाइज्ड। इंपॉर्टेंस ऑफ सिट्रिक एसिड साइकिल, सिट्रिक एसिड इज इंपॉर्टेंट इन द फॉलोइंग, ये सिट्रिक एसिड की इंपॉर्टेंस क्या है, दिस इज द मेजर पाथवे फॉर द फॉर्मेशन फॉर ATP मॉलिक्यूल, इस पाथवे के थ्रू ज्यादा मॉलिक्यूल ऑफ ATP का सिंथेसिस होता है, एंड मेनी इंटरमीडिएट कंपाउंड्स ऑफ दिस साइकिल आर यूज्ड इन द सिंथेसिस ऑफ अदर बायोमोलिक्यूल्स, और इसमें इस साइकिल में जो कई कंपाउंड्स बनते हैं वो दूसरे बायोमोलिक्यूल्स को यूज करने में, सिंथेसाइज करने में यूज होते हैं।